हेलो फ्रेंड्स, खांसी मरीजों को बार बार आना और जाना एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है और बहुत कॉमन सिम्टम है। और बहुत सारे लोग खांसी को बार बार खांसी आने और जाने से बहुत परेशान रहते हैं। ठीक हो जा रहा है, फिर हो जा रहा है। तो आज हम लोग समझेंगे कि खांसी क्या होता है, क्यों होता है और इसका क्या क्या कारण होता है। तो खांसी को मेडिकली कफ कहते हैं, मेडिकल टर्म में इसको कफ कहते हैं। और खांसी के साथ अगर बलगम आता है तो उस बलगम को स्प्यूटम बोलते हैं और एक्सपेक्टोरेशन बोलते हैं। तो खांसी बेसिकली क्यों होता है? तो कफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम का मोस्ट कॉमन सिम्टम है। और ये स्टिमुलेशन ऑफ द नर्व के कारण होता है, जो हमारे फेरिंक्स, लैरिंक्स, ब्रोंकस या ब्रोंक्यूल का जो म्यूकोशा है उसके अंदर जो नर्व सप्लाई होता है, उस नर्व का किसी भी कारण से स्टिमुलेशन होगा तो वो नर्व स्टिमुलेट होके हमारे ब्रेन के कफ सेंटर को स्टिमुलेट करेगा और उसके कारण कफ आउट होगा या खांसी आती है। तो इसका कारण क्या होता है? तो इसका कारण डिफरेंट पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम के इन्वॉल्वमेंट के कारण हो सकता है। सबसे ऊपर वाला पार्ट है माउथ के अंदर, अगर देखते हैं तो फेरिंग्स है। तो अगर फेरिंग्स का इन्वॉल्वमेंट होगा तो उसमें फेरेंजाइटिस होगा, उसके कारण खांसी हो सकता है। पोस्ट नेजल ड्रिप होगा, उसके कारण खांसी हो सकता है। पोस्ट नेजल ड्रिप में साइनोसाइटिस का सिम्टम आएगा, एलर्जिक राइनाइटिस का सिम्टम होगा, पेशेंट को नाक जाम होगा, नाक से डिस्चार्ज आ सकता है, नाक के पिछले भाग से डिस्चार्ज का फीलिंग होगा और बार बार खांसी आएगा। ये पोस्ट नेजल ड्रिप के कारण हो सकता है। उसके नीचे अगर लैरिंग्स इन्वॉल्व है तो लैरेंजियल इन्वॉल्वमेंट के कारण लैरेंजाइटिस हो सकता है, लैरेंजियल ट्यूमर हो सकता है या हुपिंग कफ हो सकता है, जिसको कि कुकर खांसी कहते हैं या बार्किंग कफ कहते हैं। उसके नीचे अगर अदर पार्ट को समझते हैं, ये ट्रैकिया है, लैरिंक्स से जस्ट नीचे ये ट्रैकियल पार्ट होता है। ट्रैकिया के नीचे ब्रोंकस होता है, प्रिंसिपल ब्रोंकस ये लेफ्ट साइड जाएगा और राइट साइड आएगा। ब्रोंकस के बाद ब्रोंक्यूल होता है और ये लंग पैरेन्काइमा है। लंग के आउटर सरफेस पे ये प्लूरा होता है। तो अगर ट्रैकिया के इन्वॉल्वमेंट के कारण खांसी होगा तो ट्रैकियाइटिस हो सकता है। ट्रैकिया के इन्फ्लामेशन को या सूजन को ट्रैकियाइटिस कहते हैं। इसमें भी क्रॉनिक कफिंग हो सकता है। इसके नीचे ये ब्रोंक्यूल, ये ब्रोंकस या ब्रोंक्यूल का अगर इन्वॉल्वमेंट होता है तो उसमें अस्थमा हो सकता है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो सकता है, सीओपीडी हो सकता है। ये सब में ये ब्रोंकस या ब्रोंक्यूल का इन्वॉल्वमेंट होता है। इसके कारण भी क्रॉनिक खांसी हो सकता है। पुरानी खांसी बार बार आ सकता है, जा सकता है और साथ में सांस का भी प्रॉब्लम आएगा। ये लंग का इन्वॉल्वमेंट जो होता है, लेफ्ट और राइट साइड का लंग का पैरेन्काइमा का इन्वॉल्वमेंट होगा तो उसमें ट्यूबरक्लोसिस मोस्ट कॉमन है, निमोनिया है, ट्यूबरक्लोसिस है, ब्रोंकिएक्टेसिस है या इंटरस्टिशियल लंग डिजीज हो सकता है, लंग फाइब्रोसिस हो सकता है। और भी बहुत सारे कारण हैं जिसके कारण अगर लंग के पैरेन्काइमा को ये इन्वॉल्व करता है उसके कारण भी खांसी हो सकता है। लंग का आउटर प्रोटेक्टिव लेयर ये प्लूरा होता है, ये प्लूरा के इन्वॉल्वमेंट के कारण हो सकता है। या प्लूराइटिस हो जाए या प्लूरिसी है, या इसके दो प्लूरा के दो लेयर के बीच में अगर फ्लूइड का अक्युमुलेशन होता है तो उसको प्लूरल इफ्यूजन कहते हैं, उसमें भी खांसी हो सकता है। इसमें अगर ब्लड का कलेक्शन आता है तो हेमोथोरैक्स बोलते हैं, या पस का कलेक्शन आता है तो पायोथोरैक्स बोलते हैं। इसके कारण भी पुरानी खांसी आ सकता है। कभी कभी जीआईटी के प्रॉब्लम के कारण भी खांसी होता है, जैसे गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज, जिसको कि GERD गर्ड कहते हैं, उसमें भी खांसी आ सकता है। उसके साथ साथ एसिडिटी का प्रॉब्लम भी आ सकता है। कुछ ड्रग्स है जिसके ड्रग के कारण भी कुछ ड्रग्स है जो कि खांसी करवाता है। और भी बहुत सारे कारण हैं, लेकिन हम लोग का टारगेट होता है कि जो इस सारे कारण को इन्वेस्टिगेट करें कि जो पुराने खांसी वाले मरीज हैं उसका कारण को ढूंढें, उसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन कराएं और इन्वेस्टिगेशन में जो प्रॉपर डायग्नोसिस बनता है उसके करस्पॉन्डिंग उसको ट्रीट करें। थैंक यू वेरी मच।